हे स्नेश टू सी यू बैक ओवर हियर। देखो आज में जैसे आपको पता है कि हम करने वाले क्या है, चैप्टर वन सॉलिड स्टेट के अंदर हम क्विक रिकैप करने वाले। क्विक रिकैप का मतलब हो गया स्नैपशॉट्स भी बोल सकते हैं उसको, पूरा चैप्टर का फटाफट से एक छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं। व्हाट इज सॉलिड स्टेट? सॉलिड स्टेट की जनरल कैरेक्टरिस्टिक हम सबको पता है, सॉलिड्स हैव डिफाइनाइट मास वॉल्यूम एंड शेप्स ड्यू टू इट्स फिक्स्ड पोजीशन ऑफ द कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स। सॉलिड्स हैव शॉर्ट इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस एंड स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस। द कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स ऑफ सॉलिड एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स हैव फिक्स्ड पोजीशन एंड कैन ओनली ऑसिलेट। As we know, जो constituent particles रहेंगे solid के अंदर उसकी जो position है that's fixed and they can only oscillate around its position. They do not have translational यानी कि linear motions नहीं होती है and they remain at the only one position. Solids are incompressible and rigid. All of us we know about that. Now अगर हम आगे बात करते हैं तो there are two types of solids which we know. One is called amorphous and second is crystalline solid. मैंने मेरे यहाँ पे crystalline solid ले रखे हैं and then second is amorphous solid. Shapes की बात करते हैं, they have definite geometrical shapes रहते हैं, इनके irregular shapes रहते हैं, melting point, they are sharp and particular temperature पे ही melt होने वाले, they gradually soften over huge range of temperature range. For an example, अगर मैं बात करूँ, अगर हमारे पास कोई crystalline solid है और उसका melting point let's say 55 degree Celsius है और अगर आप उसको heat करना चालू करते हो let's say 25 से 25 to 35 वो solid रहेगा, 35 to 45 solid रहेगा, 45 to 54 solid रहेगा, 54 to 54.5 solid है, 54.9 पे भी solid है and 55 exact आया is going to melt. So it has sharp melting point. It is very characteristic temperature. Characteristic का मतलब ये है कि हर एक solid crystalline का एक fixed temperature रहने वाला है. Whereas gradually soften. ये जो होने वाले हो gradually soften वाले. Gradually soften का मतलब क्या होता है यहाँ? बहुत ही easy तरीके से मैं आपको सिखा रहा हूँ. जरा हम देखेंगे कि suppose आपके पास कोई amorphous solid है. तो amorphous solid का एक range रहता है 45 degree Celsius to 55 degree Celsius let's say. मतलब अगर आप टेम्परेचर 25 से रेज करना चालू करते हो, जैसे ही 45 आया वो धीरे धीरे सॉफ्ट होना चालू होता है एंड 55 तक धीरे धीरे लिक्विड में कन्वर्ट होता है 55 तक. सो इट्स अ ह्यूज रेंज ओवर हियर. क्लीवेज प्रॉपर्टी ऑल ऑफ अस व्हेन व्हेन यू ब्रेक इट, इट ब्रेक्स फ्रॉम अ पर्टिकुलर प्लेन ओनली. आई एम टॉकिंग अबाउट क्रिस्टलाइन सॉलिड एंड दे कट विद शार्प एज टूल, दे कट इन टू पीसेस विद इरेगुलर सरफेस. जैसे कि ग्लास टूटता है, ग्लास इज एमोरफस तो उसका इरेगुलर फेस है. वेयर इज सोडियम क्लोराइड जो रोसो बोलते हैं, अगर वो टूटता है तो पर्टिकुलर प्लेन से टूटता है. डायमंड है वो टूटता है पर्टिकुलर प्लेन से टूटता है. हीट ऑफ फ्यूजन इज फिक्स, they have a definite and characteristic heat of fusion. That means agar aapke paas one mole of solid hai, agar aap usko fuse karna chahte ho to the amount of energy required will be fixed, where they do not have a definite heat of fusion. Amorphous ki baat hai. Anisotropy aisa hai, they have different physical properties in the different directions. In all directions they do not have the same physical property. For an example, agar main baat karta hu electrical conductivity ya to thermal conductivity, they are not same. Whereas they are isotropic. Main amorphous ki baat karu, they have same physical properties. Nature, they are true solid, they are pseudo solids or the super cool liquids, and they have long range order for the as far as the constituent particles are concerned. Long range order, charo aur achhi tarike se wo order mein rahenge. Only short range order rehne wale. क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड्स ना याद रखना, इसके पे एमसीक्यू पूछ सकते हैं आपको टेक्स्ट बुक. आयनिक सॉलिड्स, लैटिस पॉइंट्स आर ऑक्यूपाइड बाय पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस. हेल्थ पहले टाइप का आयनिक सॉलिड्स की बात करेंगे, उसके अंदर जो लैटिस पॉइंट्स रहने वाले हैं वो पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस यानी कि केटायन एंड आयन रहने वाले. यहां पे नॉर्मली दे हैव द अगर प्रॉपर्टीज की बात करो, हाई लैटिस एंथैल्पी, हार्ड रहते हैं, ब्रिटल रहते हैं, हाई मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, इंसुलेटर्स इन सॉलिड स्टेट. याद रखना जो आयनिक सॉलिड होते हैं वो दे आर इंसुलेटर्स. जब सॉलिड स्टेट की बात है बिकॉज उनके जो आयंस है वो कंबाइंड है, दे आर नॉट फ्री टू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, उसके आयंस एक दूसरे के साथ जुड़े. बट व्हेन यू मेल्ट इट इन मोल्टन स्टेट दे आर वेरी गुड इलेक्ट्रिकल कंडक्टर एज वेल एज एक्वेस सॉल्यूशन टू द इलेक्ट्रिकल कंडक्टर. एग्जाम्पल्स है NaCl, MgO, ZnA, CH2 एक्सेट्रा. आप करना CF2 करेक्ट ना. विल कंटिन्यू फर्दर. कोवेलेंट और नेटवर्क सॉलिड्स. कोवेलेंट या नेटवर्क सॉलिड्स की अगर हम बात करते हैं तो
lattice points are occupied by atoms held by a network of covalent bonds. जैसे कि अगर हम बात करते हैं डायमंड है, ग्रेफाइट है, वो सब आते हैं. दे आर एक्सट्रीमली हाई मेल्टिंग पॉइंट रहेंगे, वेरी हार्ड एंड ब्रिटल इंसुलेटर्स एक्सेप्ट. खाली अकेला ग्रेफाइट ऐसा है कि जो इंसुलेटर नहीं, बिकॉज इट कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिकॉज ऑफ द फ्री वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. एग्जाम्पल्स अगर हम देखने जाए तो डायमंड है, क्वार्ट्स है, SiO, सिलिकॉन कार्बाइड है, एल्यूमिनियम नाइट्राइट है, ग्रेफाइट है, बराबर है. मेटलिक सॉलिड्स की अगर बात करते हैं, मेटल से बने हुए हैं. वी नो अबाउट द प्रॉपर्टीज. मॉलिक्यूलर सॉलिड्स याद रखना, पोलर, नॉन पोलर एंड हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स रहते हैं. नॉर्मली इनके बीच में वीक वैन डर वाल्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. डिफरेंस देखिए, पहले के अंदर जो था आयनिक बॉन्ड था, दूसरे के अंदर जो कोवेलेंट बॉन्ड रहेगा, तीसरे के अंदर मेटालिक बॉन्ड, एंड फोर्थ पोलर नॉन पोलर हाइड्रोजन बॉन्ड है या तो फिर वैन डर वाल्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है. एग्जाम्पल्स, दे आर नॉर्मली सॉफ्ट लो मेल्टिंग पॉइंट इंसुलेटर्स है. दे हैव द सॉफ्ट रहेंगे, लो मेल्टिंग पॉइंट्स रहेंगे इंसुलेटर्स है. एग्जाम्पल्स I2, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड, HCl, H2O, etc. Now, हमने पढ़ाई किया हुआ कि क्रिस्टल लैटिस कितने टाइप के होते हैं, यूनिट सेल क्या है. यू नो अबाउट दिस टाइप्स ऑफ यूनिट सेल जो रहेंगे, प्रिमिटिव यूनिट सेल रहेंगे जिसके अंदर पार्टिकल प्रेजेंट ओनली एट द कॉर्नर पोजीशन. देन वी डू हैव सेंटर्ड यूनिट सेल्स. यूनिट सेल्स में यूनिट सेल पार्टिकल्स आर कॉर्नर एज वेल एज सम अदर पोजीशंस जिसके अंदर बॉडी सेंटर आते हैं, एक बॉडी के अंदर भी रहता है. फेस सेंटर हमें पता है कि फेस के सेंटर में रहता है, उनमें पार्टिकल प्रेजेंट इन द एंड सेंटर में अपोजिट फेसिस पे रहता है, उसको हम एंड सेंटर बोलेंगे. देन ये जो टेप ये इंपॉर्टेंट है, इसके बेस पे एक MCQ आ सकता है. याद रखना इसके बेस पे MCQ आ सकता है. आपको याद रखना है इसको, देखो इस तरीके से याद रखिए. पहले तीन को एक साथ याद रखिए, क्यूबिक, टेट्रागोनल, ऑर्थोरम्बिक. क्यूबिक, टेट्रागोनल, ऑर्थोरम्बिक या तो रोम्बिक बोलते हैं. तीनों में फर्क क्या है? तीनों में सबसे पहले तो एंगल 90 के, अल्फा बीटा गामा 90. आपको पूछेंगे कि किसके अंदर यह रहेगा, जैसे कि टेट्रागोनल के अंदर क्या चीज रहती है, अल्फा बीटा गामा 90 रहते हैं. और फिर ये तीन को याद रखिए, पहले में तीनों साइड इक्वल है, दो साइड इक्वल है, तीसरे में एक भी साइड इक्वल नहीं है. क्यूबिक, टेट्रागोनल, ऑर्थोरम्बिक. एग्जाम्पल्स याद रखेंगे हम, इसके अंदर है कॉपर, जिंक ब्लेड, KCl एंड NaCl. याद रखना कॉपर, जिंक ब्लेड, KCl एंड NaCl. इसके अंदर टीन वाले हैं, टीन दैट्स व्हाइट टीन, टीन ऑक्साइड, SNO2, TiO2, टाइटेनियम ऑक्साइड, कैल्शियम सल्फेट. रोम्बिक सल्फर, रोम्बो के अंदर आएगा KNO3, BaSO4. देन वी हैव थ्री अगेन, मोनोक्लिनिक, हेक्सागोनल एंड रोम्बोहेड्रल. देखो इन तीनों के अंदर ऐसा अगेन आप इसी पैटर्न रिपीट हो रही है. रोम्बोहेड्रल के अंदर AB and C इक्वल है, हेक्सागोनल के AnB इक्वल, C नॉट इक्वल, I नॉट बी, AB एंड C आर नॉट इक्वल. अल्फा बीटा एंड गेमा They are equal but not 90. ये किसके अंदर है? रोम्बोहेड्रल के अंदर. ऑर्थोरम्बिक के बाद रोम्बोहेड्रल याद रखना, तो ये CaCO3 कैल्साइट या HGS रहेगा. अल्फा बीटा गेम 90 है बट गेमा इज 120, ग्रेफाइट, ZnO, हेक्सागोनल हो गया. अल्फा गेमा 90, बीटा इज नॉट इक्वल टू 90. मोनोक्लिनिक सल्फर PbCr4, Na2Cr4, 10H2O. एंड द लास्ट में ट्राइक्लिनिक, मोस्ट असिमेट्रिकल, नीदर ऑफ द साइड्स इक्वल, नीदर ऑफ द एंगल्स इक्वल, K2Cr2SN, CuSO4, 5H2, H3BO3. ये याद रखना है हमें, इसके बेस पे क्वेश्चन पूछने वाले हैं. देन ब्रेविया स्लेटर, देयर आर बेसिकली 14 ब्रेविया स्लेटर रहेगी, बट उसके अंदर मेन 7 क्रिस्टल सिस्टम्स रहती है. हम लोग ऑलरेडी इसके बारे में पढ़ाई कर चुके हैं, एंड आई एम नॉट डूइंग दैट. एक ये पूछते नंबर ऑफ यूनिट सेल, याद रखना अगर सिंपल क्यूबिक है तो उसके कॉर्नर्स पे ही नंबर ऑफ एटम्स या तो पार्टिकल्स रहेंगे, जिसका कंट्रीब्यूशन 1/8 रहता है, सिंस देयर आर 8 कॉर्नर्स, 8 × 1/8. फेसेस पे उसके ऊपर कोई भी एटम नहीं रहता है, सेंटर में कोई भी नहीं रहता, टोटल नंबर ऑफ एटम्स 1 रहेंगे. बॉडी सेंटर की बात करेंगे, 8 × 1/8 कॉर्नर्स पे रहते हैं, फेसेस पे 0 रहते हैं, बट इन सेंटर देयर इज 1, सो टोटल 1 + 1 दैट्स इक्वल टू 2. दैट्स व्हाट वी नो. याद रखना मैं आपके साथ क्विक रिकैप कर रहा हूँ, पूरा चैप्टर नहीं पढ़ा रहा हूँ डिटेल में. डिटेल में पूरा चैप्टर पढ़ना है तो आप मेरे 12th स्टैंडर्ड के पूरे लेक्चर के वीडियो देख सकते हैं. मैं रिकैप कर रहा हूँ फास्ट टू द पॉइंट. फेस सेंटर क्यूबिक की बात करेंगे, कॉर्नर्स पे 8 × 1/8, 6 फेसेस रहेंगे, 1/2, नो सेंटर, टोटल 1 + 3 = 4. ना डिफरेंट टाइप्स क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर्स रहते हैं. पहला अगर मैं बात करूँ हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में, तो याद रखना इट इज AB AB'. क्लोज पैकिंग CCP की बात करें, जिसको हम फेस सेंटर भी बोलेंगे, इसके अंदर ABC टाइप रहता है. बोथ द टाइप्स ऑफ क्लोज पैकिंग आर हाईली एफिशिएंट, जिसके अंदर 74% ऑक्यूपेंसी एंड कोऑर्डिनेशन नंबर हाईएस्ट 12 है इसके अंदर. देन सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल की अगर हम बात करते हैं,
तो नंबर ऑफ एटम्स उसके पास वन रहते हैं। एक अगर अगेन काफी इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप देखेंगे सिंपल क्यूबिक यूनिट के, जेड नंबर ऑफ एटम वन रहेंगे, एफ सी सी के अंदर फोर रहेंगे, बॉडी सेंटर के अंदर टू रहेंगे। रेडियस एंड एज लेंथ का रिलेशनशिप, अगर आपके पास सिंपल क्यूबिक है और उसके अंदर यहाँ पे एटम्स जो है जो खाली कॉर्नर पे ऑक्यूपाई हुए हैं, तो उसकी रेडियस और एज लेंथ के बीच में रिलेशनशिप रहेगी आर इक्वल्स टू ए बाई टू। यहाँ पे हम लोग इस तरीके से भी याद रखते हैं 2R equals 2A, जबकि अगर आपके पास फेस सेंटर्ड है देन आप याद रख सकते हैं उसके अंदर रूट 2A equals to 4R एंड बॉडी सेंटर के अंदर रूट 3A equals to 4R, that's what I have taught you earlier। और उसके बेस पे बाकी रिलेशनशिप दे रहा है सर। पैकिंग एफिशिएंसी सिंपल के अंदर रहती है 52.4, फेस सेंटर के अंदर रहती है 74, वेरेस बॉडी सेंटर के अंदर रहती है 68, याद रखना। कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल का, 12 है फेस सेंटर का और 8 है बॉडी सेंटर का, दैट्स व्हाट वी नीड टू रिमेंबर। देन वी नो अबाउट द वॉइड्स। टेट्राहेड्रल वॉइड इज अ सिंपलर ट्रायंगुलर वॉइड सराउंडेड बाय द फोर स्फीयर्स। इन सीसीपी टेट्राहेड्रल वॉइड आर लोकेटेड ऑन बॉडी डायगोनल्स टू ऑन ईच, याद रखना। टेट्राहेड्रल वॉइड का मतलब होता है कि वो सिंपल ट्रायंगुलर वॉइड है लोकेटेड बाय फोर स्फीयर्स लाइक दिस। सपोज एक स्फीयर यहाँ पे है, देन दूसरा स्फीयर, तीसरा स्फीयर एंड चौथा स्फीयर। ये जो तीन स्फीयर है दे लाई ऑन द सेम प्लेन, उसके ऊपर से चौथा स्फीयर है, तो अगर आप उसको ज्वाइन करते हो तो ट्रायंगल बनता है यहाँ पे, एंड उसके सेंटर को ज्वाइन करते हो तो टेट्राहेड्रल। यहाँ पे आपको वॉइड देखने को मिलने वाला है, अगर मैं बात करूँ ये वाला आपका वॉइड है, दैट्स अ टेट्राहेड्रल वॉइड। एंड वी नो टेट्राहेड्रल वॉइड की पोजीशन कहाँ पे आपको देखने मिलती है। अगर आपके पास ये क्यूबिक सेल है तो अगर आप इसके बॉडी डायगोनल्स को ज्वाइन करते हो तो बॉडी डायगोनल पे एक यहाँ पे एक यहाँ पे, दो टेट्राहेड्रल वॉइड्स। सिंस देयर आर फोर बॉडी डायगोनल्स सो देयर विल बी 8 टेट्राहेड्रल वॉइड्स मिलने वाला है इन सीसीपी के अंदर। यहाँ पे लिखा है लोकेटेड बॉडी डायगोनल्स टू ऑन ईच। अगर ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स की बात करते हैं तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स में इस तरीके से रहता है, मैं जरा इसको इरेज कर देता हूं। आपके पास एक दो तीन और चार, चार स्फीयर एक प्लेन में रहने वाले हैं। इफ यू जॉइन देम इट विल बी लाइक दिस, एंड देन दो स्फीयर ऊपर एंड नीचे रहते हैं। अगर आप इसको ज्वाइन करते हो तो ऐसे ऑक्टाहेड्रल बनाता है, और यहां पे आपको ये वाला जो पोजीशन है ये, दैट्स योर ऑक्टाहेड्रल वॉइड, दैट्स योर ऑक्टाहेड्रल। आपको अगर सीसीपी में कहां पे देखने को मिलता है तो सीसीपी में इस तरीके से मिलेगा। आपके पास ये हर एक एज के सेंटर में देयर आर 12 एजेस, 12 एज के सेंटर में रहते हैं। बाय द वे याद रखना कि एक एज जो होती है वो चार यूनिट सेल के बीच में डिवाइड हो जाता है, मतलब हर एक एज सेंटर का जो कंट्रीब्यूशन होता है वो 1/4 मिलता है आपको, क्योंकि चार के अंदर ही होता है। और एक बॉडी के एग्जैक्ट सेंटर में, और बॉडी के एग्जैक्ट सेंटर में रहता है, दैट्स व्हाट द पोजीशन ओवर हियर। याद रखना इफ एन इज द नंबर ऑफ क्लोज पैक स्फीयर्स देन द नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल विल बी ऑलवेज इक्वल टू नंबर ऑफ एटम्स, एंड नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल्स इज ऑलवेज ट्वाइस द नंबर ऑफ एटम्स, ये याद रखना। और एक चीज हमें याद रखनी है कि नॉर्मली अगर टेट्राहेड्रल वॉइड की रेडियस अगर आप फाइंड करना चाहते हो, सपोज अगर आपके पास एटम की रेडियस r है, देन टेट्राहेड्रल वॉइड की रेडियस 0.225r रहेगा, एंड ऑक्टाहेड्रल वॉइड की रेडियस 0.414r रहेगा। दैट कैन बी मैथमेटिकली आल्सो डिराइव्ड। विल कंटिन्यू फॉर द रेडियाई रेशियो। एक ऐसी चीज है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रेडियाई रेशियो होता है रेडियस ऑफ कैटायन अपॉन रेडियस ऑफ एनायन। टेक्स्ट बुक में शायद दिया है शायद नहीं दिया, आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट, बट राइट नाउ वी नीड टू लर्न बिकॉज इसके बेस पे क्वेश्चन पूछते हैं। रेडियस रेशियो अगर 0.155 से 0.225 है, देन कोऑर्डिनेशन नंबर 3 आता है, आयन तो सब्सटेंस बनेगा वैसा बनेगा, तीन एनायन की रेडियस जो बड़ी रहते हैं एनायन वो एक दूसरे के साथ एक प्लेन में कंबाइन होता है, और बीच में एक केटायन घुसता है एंड ट्रायंगुलर बनाता है जैसे कि बोरोन ट्राइऑक्साइड के अंदर है। अगर रेडियाई रेशियो 0.225 से 0.414 है, देन कोऑर्डिनेशन नंबर 4 रहेगा, उस टाइम पे ऐसा रहेगा चार एटम, चार एनायन जो होंगे उस तरीके से कंबाइन होंगे जैसे एक टेट्राहेड्रल बनाते हैं, एंड इसके बीच में एक केटायन घुस जाता है तो टेट्राहेड्रल शेप बनाता है। आपके पास एग्जाम्पल है स्पेलराइट, दैट इज ZNS,
0.41 से 0.732 जो है कोऑर्डिनेट नंबर 6 रहेगा, ऑक्टाहेड्रॉइड बनाएगा, रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर। एंड 0.732 से 1 की बात करते हैं तो BCC 8 कोऑर्डिनेट नंबर के साथ बनाता है सीजियम क्लोराइड के अंदर। एक काफी इंपॉर्टेंट चीज है कैल्शियम इनवॉल्विंग द सेल डायमेंशन, हमारे पास इसके बेस पे काफी सारे क्वेश्चंस टेक्स्ट बुक में भी दिए हुए हैं, अलग अलग जगह पे भी दे रखा है। यहाँ पे जो रो लिखा है वो डेंसिटी है, डेंसिटी इक्वल्स टू हम लोगों ने फॉर्मूला कर रखा है जेड इंटू एम अपॉन ए क्यूब एन ए, वेयर जेड टॉक्स अबाउट द नंबर ऑफ एटम इन क्रिस्टल यूनिट सेल, एम टॉक्स अबाउट द एटॉमिक मास या तो मॉलिक्यूलर मास डिपेंडिंग अपॉन द क्रिस्टल जिसकी हम बात करेंगे, ए क्यूब ए टॉक्स अबाउट द एज लेंथ एंड एन इज एवोगैड्रो नंबर, यहाँ पे सब चीज लिखी हुई है। देन उसके बाद आता है इम्परफेक्शन इन सॉलिड्स, एनी डिपार्चर फ्रॉम परफेक्टली ऑर्डर अरेंजमेंट ऑफ द कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स इन ए क्रिस्टल इज कॉल्ड इम्परफेक्शन। कोई भी अरेंजमेंट में चेंज हो गया तो हम उसको क्या बोलेंगे, इम्परफेक्शन। देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ इम्परफेक्शन रहेंगे, एक होता है डिफेक्ट जहाँ पे पर्टिकुलर पॉइंट पे ही आपको डिफेक्ट देखने को मिलती है, दूसरी होते हैं लाइन डिफेक्ट्स, पूरा का पूरा लाइन गायब है। देन अगर हम कंटिन्यू करते हैं टाइप्स ऑफ पॉइंट डिफेक्ट हमको डिटेल में बताई गई है, एक होती है स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट, स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट को इंट्रिंसिक डिफेक्ट भी बोलते हैं, दे डू नॉट चेंज द स्टोइकियोमेट्री बिकॉज ऑफ द जिस तरीके से उसमें डिफेक्ट आएगी। एंड देन रहेगी नॉर्मली वो आपको नॉन आयनिक सॉलिड्स के अंदर देखने को मिलती है, उसको हम वैकेंसी डिफेक्ट बोलते हैं, वैकेंसी डिफेक्ट में सर्टेन लेटिस आर वैकेंट, या तो वो वैकेंसी जब मिलती है तो डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है। देन वी हैव इंटरस्टिशियल डिफेक्ट, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट में थोड़े से पार्टिकल्स बीच में घुस जाते हैं, देन सम कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल बीच में आ जाएंगे उसकी वजह से इंटरस्टिशियल साइट्स के अंदर व्हिच इंक्रीजेस द डेंसिटी। देन आयनिक सॉलिड के अंदर बात करो, नॉन आयनिक की बात होगी, आयनिक के अंदर हमारे पास है फ्रेंकल डिफेक्ट और द डिसलोकेशन डिफेक्ट, उसमें से जैसे हमने आगे देख रखा है, लेट मी सी मेरे पास अगर टेक्स्ट बुक खुली है तो आई थिंक सो वी डू हैव, मैं थोड़ा सा इम्परफेक्शन सॉलिड की बात कर रहे थे मैंने अब तक आपको, हाँ मैं यहाँ पे था फ्रेंकल डिफेक्ट। फ्रेंकल डिफेक्ट में होता क्या है कि देयर आर सम लाइंस आर मिसिंग यू कैन सी एंड दे ऑक्यूपाई द इंटरस्टिशियल पोजिशन, पिच में चले जाते हैं, then that's called the interstitial defects and Frenkel defects। vacancy भी है, interstitial भी है, तो Frenkel defect दोनों type की है, vacancy as well as interstitial, और इसके अंदर हमें आपको density decrease नहीं होती है। then Scott defect में क्या होता है, a pair of ions are missing, cation and anion missing, you can see यहाँ पे anion missing है और यहाँ पे cation missing है, correct or not? then we'll continue, देखो defects पे question आएंगे तो defect थोड़ा detail में करना जरूरी है, so मैंने आपको बताया what is Frenkel defect and already is there, याद रखना उसके examples ZNS, AGCL, AGB and AGI because of the small size ZN2 plus and AG plus ions। Scott की defects equal number of cation anions are missing, examples आपको देखने मिलते हैं NaCl, KCl, CSl, AGBr, इसमें याद रखना normally cation anion की size same रहती है, यहाँ पे normally size में difference रहेगा, large difference, इसमें density decrease नहीं होगी, नहीं increase होगी, इसमें density कम हो जाती है, करेक्ट है ना? और एक चीज याद रखना, ये वाला चीज सिल्वर ब्रोमाइड AgBr सो फ्रेंकल एज वेल एज स्कॉट की डिफेक्ट, वन मार्क का क्वेश्चन में पूछते हैं। इंप्योरिटी डिफेक्ट्स की बात करते हैं, देयर आर अगर हम फॉरेन एटम्स प्रेजेंट करते हैं, जैसे कि सोडियम क्लोराइड के अंदर अगर हम स्ट्रोंटियम क्लोराइड SrCl2 डाल देते, देन टू Na+ आयंस आर रिप्लेस बाय वन स्ट्रोंटियम। मैं दिखाता हूं आपकी टेक्स्ट बुक में आपको एग्जांपल के साथ कहां पे उन्होंने कर रखा, हां देखो यहां पे you can see sodium chloride ke crystal ke andar yahan pe strontium Sr2+ ko dal rakha hai jo Na+ ki vacancy create kar raha hai, actually yahan pe pehle se Na+ tha lekin jaise hi Sr2+ dala ye wala Na+ aur ye wala Na+ dono gayab ho gaye, is getting removed, you can see is gone, to yahan pe ek Sr2+ aa gaya, to uski wajah se kya hua, yahan pe cation ki vacancy mil rahi hai aapko, impurity defect। and yaad rakhna एक Sr2+ सिंस दो Na+ को रिप्लेस कर रहा है तो आपको एक वैकेंसी क्रिएट यहां पे देखने को मिल रही है। विल कंटिन्यू फर्दर, इंप्योरिटी डिफेक्ट, देन नॉन स्टोइकियोमेट्रिक, उसमें स्टोइकियोमेट्री चेंज नहीं होती, इसमें स्टोइकियोमेट्री चेंज हो जाएगी, रेशियो ऑफ कैटायन एनायन चेंज हो जाएगा बिकॉज ऑफ डिफेक्ट, उसमें पहली है मेटल एक्सिस डिफेक्ट एंड ड्यू टू एनायनिक वैकेंसी, अगर आप NaCl को सोडियम वेपर की प्रेजेंस में हीट करते हो देन क्लोराइड आयन अपनी जगह को छोड़ दे, एंड यू कैन सी इट ओवर हियर, यहां पे NaCl का क्रिस्टल था, एक्स्ट्रा Na डालने से
Na+ यहाँ पे प्रोड्यूस होता है वेपर के साथ हीट करने से, और यहाँ का क्लोराइड ऊपर चला जाता है एंड यहाँ पे फार बेन सेंटर यानी कि एफ सेंटर प्रोड्यूस होता है विच गिव्स यू कलर ओवर हियर। यहाँ पे एक वैकेंसी क्रिएट हुई एनायन की वैकेंसी, क्लोराइड चला गया ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ एक्स्ट्रा कैटायन एट इंटरसेप्शन। जैसे कि अगर जिंक ऑक्साइड को अगर हम हीट करते हैं, ये जिंक ऑक्साइड है लेट्स से, उसको हीट करने से Zn2++ ½O2 ऑक्सीजन चला जाता है एंड एक्स्ट्रा कैटायन Zn2+ बच जाता है इंटरस्टीशियल पोजीशन पे, एक्स्ट्रा Zn2+ बच गया और आपको यहाँ पे आयन मिल रहा है। मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट समटाइम्स क्या होता है कि व्हेन यू हैव मिक्सचर्स ऑफ Fe2+ एंड Fe3+ देन मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट देखने को मिलती है। Then we have classification of solid on the basis of the conductivity. अगर conductors है, then they have the 10^4 to 10^7 ohm per meter की ohm inverse meter inverse की conductivity है. Insulators में 10^-20 की रहे, 10 की रहेगी and 10^-6 to 10^4 semiconductors के अंदर रहती है. Conduction of electricity in metals, you know metallic conductors, metals. अगर मैं conductivity की बात करता हूँ, let me see if I have good thing in the textbook. हाँ, हमने ये वाला देखा होता good metals के अंदर, यहाँ पे जो valence band होता है conduction band होता है उसके बीच में there is no gap, या तो overlapping रहता है या तो gap रहता ही नहीं है। insulators के अंदर empty bands के यानी कि जो conduction band है and the field band यानी कि valence band है उसके बीच में काफी बड़ा energy gap रहता है, that's why they do not conduct the electricity. And जो semiconductor रहते हैं semiconductor के अंदर हम देख रहे हैं यहाँ पे काफी small gap रहता है, not so small, not so high, that's why they can conduct the electricity. Then we have seen one point about the conductivity, semiconductor को बनाया कैसे जाता है, इसके बेस पे भी पूछते हैं हमें by doping. अगर doping से semiconductor बनाया जाता है, normally सेमीकंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो सबने बताया कि गैप रहता है उसकी वजह से होता है, एंड जब आप टेम्परेचर को राइज करते हो तो इलेक्ट्रॉन जंप करते हैं फ्रॉम कंडक्शन बैंड टू वैलेंस बैंड टू कंडक्शन बैंड, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। बट अगर हम डॉपिंग करते हैं, जैसे कि अगर इलेक्ट्रॉन रिच इंप्योरिटीज डालते हैं ग्रुप 14 एलिमेंट्स के अंदर जो सिलिकॉन और जर्मेनियम के, उसके अंदर अगर हम ग्रुप 15 एलिमेंट्स डालते हैं लाइक न्यूजीलैंड पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया वाले, देन फ्री इलेक्ट्रॉन्स आपको ज़्यादा अवेलेबल मिलेंगे एंड एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर आपको देखने को मिलते हैं। अगर डॉपिंग करते हैं ग्रुप 14 के अंदर बाई ग्रुप 13 दैट इज बैंगन आलू गोभी से, देन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी आती है एंड पी टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर देखने को मिलते हैं। एंड देन वी नो अबाउट द पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, एंटी फेरोमैग्नेटिक एंड फेरी मैग्नेटिक सब्सटेंस। तो ये हुआ हमारा चैप्टर कंप्लीट। अभी मैं जो करने वाला हूँ एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस करने वाला हूँ, बट ये मैंने क्विक रिकैप किया आपके लिए गुड सेट के ये चैप्टर का। I hope you understand that. We'll see you in the next topic. Bye.